गाइज आप लोग की मेरे से एक डिमांड हमेशा रहती है कि भाई कभी हमारे साथ भी खेल लो, कभी हमें भी ग्रुप में ले लो। तो देखो यार सच बताऊं तो भाई मुझे डर लगने लगा है अब। क्या बात कर रहे रे बाबा। कुछ ऐसे फेक लोगों से जो कि मेरे सब्सक्राइबर बन के आते हैं। दिन में ना जाने मुझे कितने सारे लोग मिलने आते हैं, जिसमें से कुछ तो मेरे रियल सब्सक्राइबर होते हैं और कुछ सिर्फ कंटेंट बनाने आते हैं। उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि बंदा कैसे आपके साथ व्यवहार कर रहा है, उन्हें बस कंटेंट बनाना है। अगर आप माइक खोलोगे तो भी प्रॉब्लम है, अगर ना खोलो तो भी प्रॉब्लम है। उन्हें ग्रुप में ले लो तो भी प्रॉब्लम है, अगर ग्रुप से चले जाओ तो भी प्रॉब्लम है। मतलब हर जगह हर तरफ हर चीज में प्रॉब्लम है उन्हें। दिल से बुरा लगता है। भाई मुझे आप ही बताओ यार कि मैं कैसे पहचानूं कि कौन मेरा रियल सब्सक्राइबर है कौन फेक है, क्योंकि ग्रुप में आने के बाद सब लोग एक बार बिग फैन बोलते हैं और असली रंग उसके बाद दिखाते हैं।